ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର। ଆମର ଗୋଟେ ବାଲ୍ୟାନ ଆସିଛି। ଦେଖନ୍ତୁ RPM ଅପଡାଉନ୍ ହେଉଛି, ମିସିଂ ହେଉଛି। ବୁଝିଲେ, କିଛି ଡିଟିସି ନାହିଁ, କିଛି କୋଡ଼୍ ବି ନାହିଁ, ML ଡରୁନି। ଦେଖନ୍ତୁ ଅପଡାଉନ୍ ହେଉଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଛୋଟ ଗୋଟେ ଦେଖନ୍ତୁ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଅପଡାଉନ୍ ହେଉଛି ଉଜ୍ଜଳ ଆକ୍ସିଟରରେ। ଅପଡାଉନ୍ ହେଉଛି, ସ୍ମେଲ୍ ବି ହେଉଛି, ବହୁତ ବ୍ଲାକ୍ ବାହାରୁଛି। ଦେଖନ୍ତୁ କୁଲାଣ୍ଟ ଟେମ୍ପରେଚରଟା ଦେଖନ୍ତୁ, ଆପଣ ମାର୍କ କରନ୍ତୁ। ଦେଖନ୍ତୁ କୁଲାଣ୍ଟ ଟେମ୍ପରେଚର ଅଛି 10 ଡିଗ୍ରୀ ଇସିଟିର, ମାତ୍ର IIT କେତେ ଅଛି 36। ଏତେ କୁଲାଣ୍ଟ ଟେମ୍ପରେଚର କମ୍ ରହିବା କଥା ନୁହେଁ, 10 ଡିଗ୍ରୀ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏତେ କମ୍ ରହିବା କଥା ନୁହେଁ କୁଲାଣ୍ଟ ଟେମ୍ପରେଚରଟା। ଅଫ୍ କରିବା, ଅନ୍ କରିବା। ଏତେ କମ୍ ରହିବା କଥା ନୁହେଁ। ତାକୁ ଆମେ ଗୋଟେ ଇସି ସେନ୍ସର ଦେଖିବା, ଡିଟିସି ବି କିଛି ନାହିଁ, ଡିଟିସି କିଛି ନାହିଁ। देखिए कूलांट टेम्परेचर आम डाउट होती कम रहा था नुहे। अभी 10 अच्छी गोटे इसी सेंसर लगे देखा। मुझे रेस कले भी इसी सेंसर लगे देख मुझे रेस कर मोटर जाऊँ देखो ये चलला मझे मझे ये चलला फुल कले जाऊँ बहुत लेट जाऊँ। आक्सीडेंट मुझे देनी देखो अब नौ देखो टेम्परेचर 10 अच्छी। देखो यहाँ भी टिके भी देखो आप मार्क करूँ कूलांट सी रे पूरा सी रे ही अच्छी मैंने आउर खास कर एटिक आसा कथा ये गरम है मोटू टेम्परेचर होनी टेम्परेचर 11 है। देखो देखिए गरम कला देखिए ठीक अच्छे ना नहीं। प्रॉब्लम अच्छी टेम्परेचर हो ठीक हो बोधे से हम आ 11 अच्छी टिकी भी गोटे आसा था देखिए ताकू आम मुझे देखेबी थर्मोसफल चेक करवा आ इश्यू चेक करवा तो आगू जा केबी भी टेम्परेचर ये 12 9 10 आसा था नुहे तो मिनिमम तो जहाँ भी 30-25 पाखे रहा कथा तास बढ़िया कथा टोटाल 9 ରୁ 8 आरंभ है मैंने चेक कर आप देखा चेक कर थर्मोसफल और इसी सेंसर इसी सेंसर खोला खोला थर्मोसफल खोला देखा कूलांट सर्कुलेशन हो डाउट हो देखो आम जो खोला इसी सेंसर भी किसी जना पड़नी देखा प्रथम थर्मोसफल लगे देखा गोटे जी ओपन जी न हो थर्मोसफल कूलांट सर्कुलेशन हेनी देखिए लगे देखिए इसी नहीं थर्मोसफल लगे देखा ना इसी लगे देखा आ प्रॉब्लम कौन सल्व देखा कौन हो ओपन जी ओपन होनी बोधे लगुच ये स्क्राच होगा कथा जी ओपन हम ना ये जगहटा आगे पछ चलो
देखो आगे गोटे स्क्रैच होगा टाइप देखा था भितर स्क्रैच जमी आगे पछ चले माने स्क्रैच हम थर्मोस्टाट ओपन क्लोज हेल्ले चलिया था ना यहाँ स्क्रैच जना पड़नी हो ठीक है थर्मोस्टाट लगे देखा कौन हो टेम्परेचर थर्मोस्टाट भाल्व आ सेंसर लगला भी सल्व है से आम ईसीएम लगेलु ईसीएम लगेला ईसीएम लगे ईसीएम फिटिंग होगा ये तार टेम्परेचर ठीक अच्छे आउ टेम्परेचर आप के पाखापाखि 9-10 ये टेम्परेचर टेम्परेचर ठीक अच्छे गाड़ी मिसिंग भी होनी देखो टेम्परेचर बढ़िया अच्छे देखो आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे मैंने टेम्परेचर आप 9-10 आरंभ होता है टेम्परेचर स्टार्ट कला मैंने आप पाखापाखि 20-22 आरंभ हो ठीक अच्छे गाड़ी मिसिंग ना भी बट परफेक्ट अच्छे आगे प्रॉब्लम था ईसीएम थर्मोस्टाट लगला सल्व है इसी लगेलु सल्व है लास्ट टेम्परेचर रंग देखा स्कान टूल्स आम चेक कला ईसीएम लगला सल्व हो ईसीएम नुआ लगला ईसीएम नुआ लगी आप देखिए ईसीएम नुआ लगी आप जब भी प्रोब्लेम आस एक्चुअली सकाल जब स्टार्ट करेंगे मिसिंग है टेम्परेचर देखोनी बहुत कम देखो इसी लगे से आप देखिए ईसीएम भी प्रोब्लेम आसे ये केस बहुत कम केस आसे मोर साइड में बोलते फास्ट टाइम है इनके आसेनि केस गुड़ाक बहुत क्वचित आप जो आसवे भाया चेक करेंगे चेंज करेंगे टेम्परेचर बढ़ला आ टेम्परेचर मोट बढ़ू ना सी रे ही रोला ईसीएम चेंज सल्व हो जब भी हम चेक करेंगे धन्यवाद।